नमस्कार एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल दोस्तों। तो मैं आज आप लोगों के लिए नया वीडियो लाया हूँ जो कि लिवोनिन सिरप के बारे में है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग लिवोनिन सिरप क्या है, ये किसके यूज किया जाता है, इसका प्रोसेस क्या है, इसका साइड इफेक्ट्स क्या है, इसकी कॉन्ट्राइंडिकेशन क्या है और इसका जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, तब इसके बारे में हम जानेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। Is for educational purposes only. If you need medical advice, diagnoses, or treatments, consult your doctor. तो दोस्तों जो लिवोनिन जो सिरप है ये जनरली बच्चों में यूज किया जाने वाला एक सिरप है और इसका जो कंपोजिशन रहता है इसमें आपका लिबोसाल्बिटामोल रहता है। तो ये बच्चों में जो खांसी होते हैं तो या बच्चे का जो एस्मा का प्रॉब्लम होता है ये सब में जनरली यूज किया जाता है। तो चलिए पहले हम इसके यूजेस के बारे में जानते हैं। तो लिवोनिन सिरप जनरली बच्चों में जो खांसी होता है खांसी में ये यूज किया जाता है और उसके साथ साथ में ये बच्चे में अगर किसी मामले में एस्मा का प्रॉब्लम हो गया तो एस्मा के प्रॉब्लम में भी ये यूज किया जाता है। और इसके साथ साथ में बच्चों में अगर कई तरह के जो निमोनिया हो जाते हैं छोटे बच्चों में अक्सर पाया जाता है तो निमोनिया के केसेस में भी ये यूज किया जाता है। और ये लेने से क्या होता है कि इसका आपका जो बच्चों का अंदर में क्या होता है चेस्ट में अगर निमोनिया हो या खांसी हो गया तो बच्चों का क्या होता है लंग्स का साइज बहुत छोटा रहता है। तो लंग्स का साइज छोटा रहने के कारण क्या आता है उनका जो ब्रोंकस है या ब्रोंकियोल्स है उसका साइज भी बहुत छोटा रहता है। तो छोटा होने के कारण क्या होता है बच्चों में मतलब बहुत ही जल्दी लंग्स में कंजेशन आ जाता है। कंजेशन मतलब लंग्स में टाइटनेस होता हो जाता है जिससे कि क्या होता है कि बच्चों में उनके लंग्स में मतलब कम मतलब बहुत जल्दी से जम जाता है। तो जब आप उनको एक बच्चे को आप लिवोनिन या जो लिबोसाल्बिटामोल जो सिरप को खिलाएंगे तो ये क्या करता है इसका जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है ये क्या करता है हमारे जो ब्रोंकियल्स है ब्रोंकियल्स को डायलेट कर देता है। जो हमारे जो लंग्स के अंदर में जो मसल्स है इसको मतलब डायलेट कर देता है। तो डायलेट करने से जब लंग्स का मसल डायलेट हो गया तो क्या हुआ बच्चों को मतलब थोड़ा सांस लेने में थोड़ा उसको आसानी होता है। और उसके साथ साथ में क्या होता है बच्चे हमारे जो छोटे बच्चे होता है उनमें मतलब क्या होता है कॉफ रिफ्लेक्स जो होता है जिसको हम कहते हैं कॉफ रिफ्लेक्स मतलब उसको जन्म से ही मतलब उसको मतलब डेवलप नहीं होता है। तो एक मतलब जो एडल्ट आदमी होता है वो क्या कर सकता है वो अपने जो कॉफ है या उसको मतलब वो बलगम को मतलब खुद से मतलब शरीर से निकाल सकता है मतलब प्रेशर देके। लेकिन एक बच्चे में क्या होता है वो रिफ्लेक्स मतलब डेवलप नहीं होता। डेवलप नहीं होने के लिए क्या होता है बच्चे को मतलब उसका मतलब कॉफ को निकालने में बहुत प्रॉब्लम होता है। तो क्या होता है जब आप उसको लिपोसाल्बिटामोल दोगे धोने के बाद में क्या होता है बच्चे का जो ब्रोंकियल्स होता है वो मतलब फूल जाते हैं। तो उसके लिए क्या होता है बच्चे को सांस लेने में भी तकलीफ होता है और उसका अंदर में कोई अगर कफ जमा हो गया तो कफ मतलब खुद से बच्चे का मतलब शरीर से बाहर निकलने लगता है। और जैसे कि क्या होता है बच्चे का जो चेस्ट का जो कंजेशन है या जो निमोनिया है इसमें का जो प्रॉब्लम है ये सब ठीक हो जाता है। तो चलिए दोस्तों अभी हम इसके डोजेस के बारे में जानेंगे। तो जो लिवोनिन सिरप का जो डोज देंगे जनरली आपको अगर 6 मंथ से कम उम्र के बच्चे के लिए दिया जा रहा है तो 1.125 ml करके इसको 3 बार देना है। तो जनरली लिवोसाल्बिटामोल जो आपका हाफ लाइफ होता है वो 6 to 8 आवर्स तक रहता है। तो इसको आप लोग दिन में 3 बार करके दे सकते हैं। और अगर 6 महीना से आपका 2 साल उम्र तक का कोई बच्चा हो तो उसको आपको 2.5 ml करके दिन में 3 बार दिया जाता है। और साथ ही साथ में अगर 2 साल उम्र का कोई बच्चा है तो उसको आप लोग 5 ml के दिन में 3 बार दे सकते हैं। तो ये जनरली मतलब छोटे बच्चे का मेडिसिन है। तो ये नॉन प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है। अगर आप लोग को आपके बच्चे के लिए कहीं भी ये मेडिसिन आप लोग खिलाने तो आप लोग सोच रहे हैं तो आप लोग प्लीज डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए उसके बाद ही दीजिए क्योंकि इसके साइड इफेक्ट बहुत होते हैं। तो इसका जो साइड इफेक्ट होता है जनरली बच्चों में क्या होता है किसी कई बच्चों में बहुत मतलब जो से पल्पिटेशन या हार्ट रेट बहुत बढ़ जाता है। जिससे क्या होता है बच्चा मतलब ऐसे कान को बंद कर देगा बंद करने के मतलब बच्चा ऐसा मतलब रेस्टलेस फील होगा बच्चे को कभी मतलब ऐसा मतलब लेथार्जी जैसा फील हो जाता है। ऐसा कुछ मतलब साइड इफेक्ट देखा जाता है। साथ में बच्चे को मतलब वोमिटिंग हो सकता है। उसके साथ में क्या होता है अगर ओवरडोज होने से इसका मतलब बच्चे का हाथ और जो पैर होता है इसके मतलब कांपने लगते हैं ट्रेमोर्स आ जाते हैं जिसको हम कहते हैं। तो वो सब कंडीशन भी होता है। और ओवरडोज ज्यादा होने से बच्चे को मतलब सीजर्स या मिर्गी का दौरा भी आ सकता है। तो इसलिए अगर आप लोग ये सिरप बच्चे को दे रहे हैं तो फिर इसका फर्स्ट डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए। कंसल्ट करने के बाद आप लोग ये दीजिए। तो इसका हम कॉन्ट्राइंडिकेशन के बारे में जानेंगे। तो अगर कोई भी बच्चे को इसके प्रति एलर्जी है या ये मेडिसिन देने का बात अगर कोई भी बच्चे को मतलब शरीर में ऐसा कुछ साइड इफेक्ट दिखाई दिया तो आप लोग इसके मेडिसिन आप लोग को इस बच्चे को मत यूज कीजिए। और जनरली कंडीशन में ये यूज कर सकते हैं। रिएक्शन या साइड इफेक्ट बहुत जल्दी दिखाई जाता है आप लोग को पता भी नहीं चलता क्योंकि बड़ा आदमी को कोई भी साइड इफेक्ट में से हम लोग खुद मतलब बता सकते हैं अपने पेरेंट्स को। लेकिन छोटा बच्चा खुद तो बोल भी नहीं सकते वो कैसे बताएगा। तो इसलिए आप लोग अपने छोटे बच्चे को कोई भी मेडिसिन दे रहे हैं तो आप लोग एक बार डॉक्टर या पेडियाट्रिशियन से कंसल्ट कर लीजिए। उसके बाद में आप लोग मेडिसिन दीजिए। तो ये जो मैंने वीडियो बनाया है लिवोनिन के बारे में आप लोग को जानकारी देने के लिए बनाया। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए। नया आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो वीडियो को आखिर तक देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।